बहुत समय पहले एक घनी जंगल में चिड़ियों का एक बड़ा झुंड रहता था। उसी झुंड में एक छोटी सी चिड़िया थी, चकोरी। उसका एक पंख जन्म से ही अधूरा था। बाकी चिड़ियां ऊंचे ऊंचे पेड़ों तक उड़ जाती, तो चकोरी नीचे बैठकर बस उन्हें देखा करती। कई बार वो भी उड़ने की कोशिश करती, लेकिन थोड़ी ऊंचाई पर पहुंचकर गिर पड़ती। कुछ चिड़ियां उसका मजाक उड़ाती, अरे तू कभी उड़ ही नहीं पाएगी। पर उसकी माँ हमेशा उसे समझाती, बेटी हार मत मान, पंख अधूरे हैं पर हौसला पूरा रख। एक दिन जंगल में भीषण आग लग गई। सारी चिड़िया घबराकर आसमान में उड़ गई। चकोरी ने भी भागने की कोशिश की, पर उसका पंख बार बार उसे गिरा देता। तभी उसने देखा कि एक नन्हा खरगोश जलते घोंसले में फंसा है। चकोरी ने सोचा, अगर मैं उड़ नहीं सकती तो क्या हुआ, मैं चल तो सकती हूँ। वो तुरंत अपनी चोंच से खरगोश को खींचती हुई सुरक्षित जगह ले गई। आग बुझने के बाद सारी चिड़ियां लौटीं और देखा कि चकोरी ने अपनी बहादुरी से एक जान बचा ली। उस दिन सबको समझ आ गया कि उड़ान सिर्फ पंखों से नहीं, दिल की ताकत से होती है। धीरे धीरे चकोरी ने हर दिन अपने कमजोर पंख से छोटी छोटी उड़ानें भरनी शुरू की। उसे उड़ते देख बाकी चिड़ियां दंग रह गई। कुछ महीनों में चकोरी ने इतनी मेहनत की कि वो भी आसमान में पहुंच गई। अब जंगल में सब उसे प्यार से हिम्मती चकोरी कहकर बुलाते थे। फिर चकोरी चिड़िया रोने लगी क्योंकि कोई लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया।